अब बात करते हैं इसी डिजीज़ के प्रिकॉशन एंड बचाव। इसमें जो पहला प्रिकॉशन और बचाव हमें देखने को मिला वो है वोपिंग कप वैक्सीनेशन, यानी वोपिंग कप की वैक्सीनेशन लगाना। नेक्स्ट है वियर ए मास्क, अपने चेहरे पे मास्क को लगाए रखें। नेक्स्ट है अवॉइड कॉन्टैक्ट विथ हाई रिस्क पीपल, यानी जिसको गंभीर बीमारी हो उनके पास में ना जाए। नेक्स्ट है वॉश योर हैंड, अपने हाथ को बार बार धोएं या स्टे होम एंड रेस्ट। जितना हो आप अपने घर पे रुके रहें, आराम करें, जिससे ये बीमारी दूसरे को ना हो। तो दोस्तों ये थी वोपिंग कप या पेट्रोसिस डिजीज़ यानी काली खांसी। आई होप कि आपको ये वीडियो काफ़ी इंफॉर्मेटिव लगी हो। अगर आप अपने नॉलेज को इसी तरह इन्हेंस करना चाहते हैं या इम्प्रूव करना चाहते हैं या किसी और नए डिजीज़ के बारे में जानना चाहते हैं तो हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। थैंक यू।